ब्लास्ट हो जैसे कोई दिवाली के बम पटाखे छूटते हैं, गोला बम जिसको कहते हैं, आवाज़ आती है बम फटने की एकदम से। अब जैसे क्या पता क्या फटा, ये क्या चीज़ है, ये तो वही बताएंगे पुलिस वाले क्या फटा उसके अंदर। ना तो आपको पता ना हमें पता इस चीज़ के बारे में, मगर धमाका बड़ी ज़बरदस्त हुआ था। गाड़ियाँ सीन में आग लगी, गाड़ियों में आग लगी। कितनी आवाज़ें आई थी अब? बड़ी एक ही आवाज़ थी, बड़ी ज़बरदस्त आवाज़ थी, भयंकर थी। आवाज़ एक ही थी, कोई तरह तरह की आवाज़ें नहीं निकली, एक ही आवाज़ निकली, बड़ी ज़बरदस्त भयानक आवाज़। यहाँ आस पास की गाड़ियाँ थी वो भी लपेटे भाई उसके अंदर। गाड़ी खड़ी हुई थी, उनके शीशे वीशे भी टूटे, भगदड़ मची, पब्लिक भगी, एकदम से दुकानें बंद हुई। उसके बाद फिर पुलिस कार्रवाई चालू हुई। क्या यहाँ पे पुलिस चौकी भी नज़दीक में है? कितनी दूरी पे होगी पुलिस चौकी जहाँ ब्लास्ट हुआ है? बिल्कुल जस्ट बगल में ही है, जस्ट बगल। जो बगल में ही है, 20 कदम की दूरी पे ही। ठीक। जी। आपका नाम? अशोक अशोक क्या? अशोक भाटिया। आप बाजार का ही आदमी है? ये बाजार में? नहीं, हम यहाँ नहीं रहते, हम तो चावड़ी बाजार रहते हैं। अच्छा, चावड़ी बाजार। चावड़ी बाजार रहते हैं। आप ऐसे रोज शाम को यहाँ पे आते हैं घूमने? हाँ, घूमना, ये एरिया पैदाइश यही की है तो घूमने तो आएंगे। तो आप लोग दौड़ के गए थे देखने? हैं? दौड़ के गए थे जब? हाँ, गए थे देखने के लिए। हमने देखे तो आखिर हुआ क्या है ये, तो देखे जाकर के कम से कम। देखने में तो किसी की पाबंदी है ही नहीं, तो हम भी गए देखने के लिए। पब्लिक और भी जा रही थी, हम भी देखने के लिए। बहुत आग जल रहे थे तब? काफ़ी गाड़ियों में आग लगी। अब कितने आदमी क्या हुआ, डैमेज कितने हुए, ये तो यही लोग ही देख के बताएंगे।